اشرف لکھانوی وہ اسماعیل دہلوی یہ قاسم ننوتوی یہ پلے ہیں جہنمی یہ پلے ہیں جہنمی جنتی میرا رضا ہے جنتی میرا رضا ہے جنتی میرا رضا ہم سنی جس پہ ہے فدا ہے جنتی میرا رضا ہم سنی جس پہ ہے فدا. یہ کون صاحب؟ میں شہزاد بات کر رہا ہوں. شہزاد کہاں سے؟ حیدرآباد سے. بہار کا رہنے والا ہوں. آپ کا مسلک؟ جی آپ کا مسلک بریلی ہوں حضرت. اچھا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی حضرت ایک دیوبندی حضرت ہے. اچھا جی وہ ہم سے ہم کو اتنا جانکاری نہیں حضرت. جی تو وہ بول رہے ہیں کہ کھڑے ہو کر سلام پڑھنا یہ سب شرک ہے. شرک سنت کا خلاف ہے. مزار پہ چادر نہیں چڑھانا چاہیے. فاتحہ نہیں کرنا چاہیے. ذرا ان سے بات کر لیجیے حضرت. آپ بات کرا دیجیے. وہ کر لو بات. نہیں نہیں ہاں سلام پڑھنا حضرت. ہاں بات کرا. نہیں وہ بات نہیں کرنا. اس کے اندر اتنا ہمت نہیں ہے نا. وہ بولنا شیطانوں سے بات نہیں کرتے. یار ہم نے ابھی کچھ کہا نہیں. اس نے شیطان کہہ دیا. کتنا بڑا شیطان ہے. جی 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 ہم نے ابھی کچھ کہا نہیں اور اس نے کہہ دیا شیطان. تو یہ کتنا بڑا شیطان ہے خود. جی جی وہ تو خود شیطان ہے. وہ تو بولنا ہوں. ہینڈ فری کر دو. ہینڈ فری کر دو. ہینڈ فری کر دو. ہماری بات سنیے. وہ کتنے بڑے شیطان ہوں گے جو سلام جس کو سلام کیا جائے وہ پہلے پوچھتا ہے کہ مسلک کیا ہے. تب اس کے بعد جواب بتا رہے بھائی سلام کسی کو کوئی بھی کر سکتا ہو. سلام کے بعد آپ جواب دیں. اس کے بعد پوچھے مسلک کیا ہے خاندان کیا ہے کہاں کا ہے ہندو ہے مسلمان. پوچھے نہ آپ جتنا پوچھنا ہے. پہلے مسلمان مسلمان کو سلام کرنا ہے کہ ہندو کو سلام کرنا ہے کہ کافر کو سلام کرنا ہے بول. پوچھنا پوچھئے پہلے. آپ یہ بات کیوں کہے کہ مسلک کے آپ کو شہزاد بھائی نے آپ کو سلام کیا. السلام. ارے شہزاد بھائی نے سلام کیا. اگر شہزاد دیوبندی ہوتے تو میں سلام کا جواب کیوں دیتا. شہزاد جو ہے وہ بریلوی سنی نکلے ہیں. وفادار رسول نکلے ہیں. اس لیے میں نے وفادار رسول کا جواب دیا ہے. اچھا اور اگر ایک منٹ آپ کون بات کر رہا ہے مجھ سے. آپ کون بات کر رہا ہے یہ بولو پہلے. میں کافر بات کر رہا ہوں. تم کافر ہو؟ جی جی میں کافر بات کر رہا ہوں. اچھا اچھا چلیے کافر صاحب میں نے نہیں بولا ہے. ٹھیک ہے تم نے اپنا نام بتایا کافر بات کر رہے ہیں. تو آپ کا اپنا اصلی نام کیا ہے؟ ایک بات سنیے پہلے سب. آپ نے ابھی ایک لفظ کہا کہ شہزاد بھائی اگر اپنا کیا کہتے ہیں مسلک نہیں بتاتے اگر وہ اپنا دیوبندی بتاتے تو ہم اس کے سلام کا جواب کیوں دیتے. جی بالکل نہیں دیتے. آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کیوں نہیں دیتے. پہلے ان باتوں پر بات کیجیے جن باتوں کو ابھی آپ اکھیڑ رہے تھے. جس میں آپ جو جس میں سب سے شروع میں آپ جو بات کیے ہیں پہلے اس بات کا جواب دیجیے کہ آپ دیوبندی کو سلام کا جواب کیوں نہیں دینا چاہتے. کیا آپ کے نزدیک دیوبندی کیا ہے اس کا جواب آپ ہم کو دیجیے. دیکھیے دیوبندیوں کے سلام کا جواب ہم اس لیے نہیں دیتے ہیں کہ دیوبندیوں کے جو بزرگ ہیں دیوبندیوں کے جو چار اکابر ہیں وہ ایک نمبر کے پکے کافر ہیں. برا نہیں مانیے گا. اچھا ٹھیک ہے ثابت کریں گے ہم انشاءاللہ. ٹھیک ہے دیوبندیوں کے چار اکابروں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کی ہے. اللہ رب العزت کی شان میں توہین کی ہے. اولیاء کی شان میں توہین کی ہے. ہم اس لیے ان کے سلام کا جواب نہیں دیتے. اچھا ٹھیک ہے چلو بھائی آپ اپنے مسئلے کو اپنے پاس سمیٹ کے رکھیے. ہم وہی بات ہم نے جواب دے دیا تو آپ کہہ رہے ہو اپنا مسئلہ اپنے پاس سنبھال کے رکھیے. آپ کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے بہت زیادہ بدزبانی کر دی. بکواس کیوں کرتا ہے؟ سیدھے سادھے بولے والے مسلمانوں کو کیوں بہکاتا ہے؟ نیچے پیغام مار کے نماز پڑھتے ہو عاشق رسول کرتے ہو اور بریلی ایک دم دکھنوں کے نیچے بکواس کم کر. بکواس کم کر. اگر ہمت ہے دمخم ہے علم ہے تو بات کر. ٹھیک ہے بکواس کرنا بند کر. علم ہے تو بات کر. یہ لوگ جاہل ہے جاہل ہے. ہاں یہ ایک نمبر کے جاہل ہیں. شیطان کہیں کے دوسرے کو شیطان بتاتا ہے. چلے کا پلے کے ماتھیوں کی محنت کا نتیجہ. ہم سے گفتگو ہو رہی تھی ابھی تو میں آپ کا مناظرہ سنا ہوا تھا لیکن نمبر نہیں مل رہا تھا. لیکن ابھی کیسے کیسے نمبر نکالا آپ کا. اب اس نے پوچھا میں نے بتا دیا تو اب بات کیوں نہیں کر رہا ہے. اب اسی بات پر بات کرے نا جس پر آپ سے بحث کر رہا تھا.
हमसे बहस हो रही थी, मैं वही बोला कि मैं साबित कर रहा हूँ, हमको तो जानकारी नहीं है उतना। इसको बोलो कि तू अपने किसी बड़े मुल्ला को बुला के लेगा, उससे बात करा। आपका नंबर मिल गया ना हमको, माशाल्लाह। देवंदिया में अभी तक किसी देवंदी औरत ने ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया जो नूर हसन से बात करके अपने आप को सही साबित कर दे। जी जी, मैं आपका, मैं आपके बारे में बहुत लोगों को बोला हूँ सर, एक और भी थे मुलिस साहब, मैं बोला हूँ कि अगर उनका मुनाजरा आप सुनिए। अभी तो नंबर नहीं है हमारा, मेरे पास उनका नंबर नहीं है हजरत का, नहीं तो मैं नंबर भी देता इंशाल्लाह। और ऐसे लोगों के मुंह लगना ठीक नहीं है, ठीक है, वो तो अपना काम करो। जी जी, मैं उन लोगों के इसमें वो बोल रहा है कि मामू बोलता है हमको वो लोग। अच्छा, बोलता है कि आप देवंदी बनोगे, मैं बोला कसम खुदा की मैं कभी देवंदी नहीं बनूंगा। एक मिनट देखिए, मैं इस लफ्ज से ही आपको समझाई देता हूँ। एक होता है अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा। जी जी। एक होता है देवबंद, देवबंदी है ना, देव की बंदी यानी देव की पूजा करने वाला। जी। अब्दुल्ला माने अल्लाह का बंदा यानी अल्लाह की इबादत करने वाला, अल्लाह की बंदगी करने वाला, ठीक है। और ये है देवबंदी यानी देव की बंदगी करने वाले लोग हैं। जी। तो हम देव की बंदगी क्यों करें, हम देव की बंदगी करने वाले क्यों बने? जी। हम तो अच्छे खासे अब्दुल्ला है ना। जी जी। हाँ, तो हम अब्दुल्ला है, अल्लाह के बंदे हैं, हम अल्लाह की बंदगी करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, हम शैतान भूत प्रेत की इबादत नहीं करते। जी जी। हाँ, इनके थानवी जी इनको निजात इतनी चटा गए कि इनके दिमाग खराब हो गए हैं, समझे भाईजान? जी जी हजरत। हाँ, बेस्ट जबर में लिख गए हैं वो कि अगर उंगली में निजाजत लग जाए, हाथ में निजाजत लग जाए, कोई नापाक चीज लग जाए तो उसको तीन बार चार चोगे तो पाक हो जाएगा। जी जी। तो वही बोल रहा था कि देवबंदी बनेगा, मैं बोला कि अल्लाह कसम मैं बनूंगा नहीं, तेरे तू तो मुसलमान नहीं, तू तो ये तो बिदत हो जाएगा ना, ये तो बिदत हो जाएगा ना। जी, ये तो बिदत हो जाएगा ना। अरे भाई, जो चीज पुरानी है और फिर कोई चीज नई आजाद हो, नई तब्दील हो, तो फिर तो वो बिदत है ना। जी सर। नहीं, मैं ये बोला उनको बिदत की इनसे तारीफ पूछो, बिदत की इनसे तारीफ पूछो, ये बिदत की तारीफ खुद ही कर देंगे और खुद ही साबित हो जाएंगे। बहुत बात कर रहे थे तो मैं बोला कि देखो, वो ऐसा बोला हमको कि कभी देवंदी बनोगे, मैं बोला कि कसम खुदा की नहीं बनूंगा, और ये भी बोला कि अल्लाह कसम मैं नहीं बनूंगा। अरे तू तो काफिर हो गए, अल्लाह तो मैं बोला कि अल्लाह हमको तौफीक कभी देगा ही नहीं कि मैं देवबंदी में जाऊं, मैं सुन्नी हनफी बरेली हूं। जिसको अल्लाह गुमराह कर देता है वो देवबंदी वाबी बनता है, ये बात समझा दो उनको ठीक करके। जी। जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर देता है, और गुमराह अल्लाह ताला खुद नहीं करता बल्कि वो अपने अमल से बनता है। अल्लाह तबारक व तआला किसी को उस वक्त तक गुमराह नहीं करता जब तक के उसको अच्छे और बुरे की तमीज न करा दे, हलाल और हराम की तमीज न करा दे, ईमान और कुफर की तमीज ना करा दे अल्लाह ताला। मैं तो उनको यही बोला कि शांति से बात करो, हजरत से बात करो शांति से। ये शांति से बात करने वाले थोड़ी हैं। जी। हाँ, मेरे पास नाम बकवास करते हैं, करो। ये नाम ही इनका वही है देवबंद। अच्छा हजरत, चार है बात करने के, चार एक आदमी बोल रहा है, एक नहीं, एक नहीं, इनका बस के बात नहीं, तू करो बात। तू बोल रहा था मैं मौलाना हूँ, तेरे बस की बात नहीं। मैं बात बात तमीज से बात करना पड़ेगा। हाँ, जो देव। हाँ, तमीज से लीजिए सर, बात करिए तमीज से, गाली नहीं। नहीं नहीं, गाली कुत्ता कर रहे, लाइन पर सुन लीजिए सर। हाँ, रखो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्ला। जी जनाब, आपका इसमें ग्रामी क्या है? मैं सलाम करना, जवाब दे। मैं हूँ देवंदी। अच्छा अच्छा, ठीक है जी। किस मौजू पर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, बोलिए। हजरत, किस मौजू पे बात करना है वो बताइए पहले। मैं आपको सलाम किया, आप जवाब दीजिए पहले। मालूम है ना, मैं देवबंदियों का जवाब नहीं देता। क्यों? थानवी जी को आप मुसलमान मानते हो या काफिर? किसको? थानवी जी को। अरे भाई, अल मुस्लिम और अकुल मुस्लिम, एक मुस्लिम दूसरे मुसलमान का भाई है, आपको मालूम है? मगर जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन करे, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौहीन करने वालों को मुसलमान माने, वो भी मुसलमान नहीं होता। क्या आप मुसलमान कहां से रहे? हम लोग किस किस को हम लोग ये किया हूं? हाँ, आप सुनिए, अब ये बताइए पहले कि थानवी जी को आप मुसलमान मानते हैं या काफिर? किसको?
आप क्या मानते हैं? थानवी, मौलवी अशरफ थानवी। तुम आप क्या उसको क्या मानते हैं आप? या काफिर? मैं उसको काफिर मानता हूँ। आप बताइए आप क्या मानते हैं? तुम भी काफिर हो भाई, आप भी काफिर हो उसमें। आप साबित कर दो मुझे। मैं कहता हूँ कि आप साबित कर दो, साबित करना पड़ेगा ना, मैं तो साबित करूंगा। फिर है मैं वो नहीं कहता हूँ। देखो भाई मैं जुबानी जुबानी लफ्जबाजी करना ये तो कोई भी कर सकता है। मैं साबित करूंगा, आप मुझे साबित कर दो। आपका कौन सा मसला कि मैं है क्या एक मुस्लिम दूसरे मुसलमान करना है कि नहीं करना है? सिर्फ खाली लायानी बातें करनी है, यही सिखाया है तुम्हारे देव के बंदरों ने। अरे देवबंदी काफिर है क्या? बरंगी भी काफिर है। देवबंदी के चार बड़े शैतान काफिर हैं, और इनके घोर को जानते हुए जो इन पर शक करे वो भी काफिर है। आप तो कल मरोगे तो कब्र में आपको पूछेगा मुमकिन है क्या आप देवबंदी है फिर बरेलवी है? पूछेगा ये अकीदा पूछा जाएगा, अकीदा ही पूछा जाएगा कब्र में। कब्र में अकीदा ही पूछा जाएगा, अकीदे का सवाल होगा। अकीदा कौन सा अकीदा है आपका? अकीदा कौन सा है? कब्र में अकीदा ही पूछा जाएगा। तुम कहते हो नमाज पहुंची जाएगी, पहले नमाज का सवाल होगा तो नमाज का सवाल नहीं होगा। मैदान में चरना का सवाल होगा। बचपन है माजिनों का, तुम्हारा दिन क्या इस्लाम है? क्या पूछेगा? जी जी जी, तुम्हारे बो की तुम कौन सा मसलक में है? देवबंदी है, बरेलवी है, बस पूछेगा वो तो वही इम्तहान हो जाएगा ना सबका। मैं सबका हो जाएगा इम्तहान इंशाल्लाह। और वो इम्तहान इसीलिए रखा गया है कि कौन आशिक रसूल है, कौन गद्दार रसूल है। मैं सबसे ज्यादा मैं कहूंगा कि कौन आशिक रसूल है, कौन गद्दार रसूल है। मैं सबसे ज्यादा समझता हूँ कि आप ही हैं काफिर। अरे तेरे समझने से क्या होता है जाहिल? आप जो आप लोग जो मौलवी हो करके ना साबित कर देना, साबित कर दे तू। मैं तो साबित कर रहा हूँ और तेरे मुंह से साबित करवाऊंगा इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से। क्या बोलने तो दे बात तो कर। तू पूछ के थानवी काफिर है कैसे, वो तो पूछ पहले मुझसे। तूने पूछे ही कहाँ? तू तो गुस्सा कर गया। नहीं तो थानवी से बड़ा मोहब्बत करता है तू, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा मोहब्बत थानवी से करता है। आप आशिक रसूल नहीं है यार। अरे तू तो थानवी, तू तो थानवी से बहुत मोहब्बत करता है, रसूल अल्लाह से भी ज्यादा थानवी से मोहब्बत करता है। तू पूछ ना मुझसे। भाई सुनो, मैं तो ये समझता हूँ की वो मुझसे पूछ ले कि थानवी काफिर है क्यों? तू भी अच्छा हिंदू सब है, मुझसे पूछ कि थानवी काफिर है क्यों, ये सवाल करना तू। मैंने कहा कि तू साबित कर, ऐसे तो मुझे काफिर साबित कर। ढाबा है ओ जाहिल, नाजायज सदाबार जो मैं तुमसे कह रहा हूँ वही तो मुझसे कहे इंसान है। आप कुछ बोले तूने मुझे कहा ना अरे जाहिल के औलाद। मेरी बात सुनो, मैं क्या बोल रहा हूँ, कौन सी किताब में लिखा हुआ है कि मुसलमान का जवाब देना क्या देवबंदी का दवा? अरे जाहिल हो तुम, मुसलमान हो क्या? अपने को मुसलमान साबित कर दे चल। अपने आप को मुसलमान साबित को तो कुछ आता नहीं, पता है कर मुसलमान अपने आप को साबित। जाहिल थानवी को मुसलमान मानता है तो तू अपने आप को मुसलमान साबित कर दे। सुनो सुनो, आप थानवी को तो मुसलमान मानता है ना तो तू भी काफिर है। मेरी बात सुनो, थानवी के कुफर में शक करता है ना, थानवी को मुसलमान समझता है ना, तू भी थानवी की तरह काफिर है। अरे पहले मुझसे ये पूछ कि थानवी काफिर है क्यों, किस वजह से काफिर है वो पूछ मुझसे। सलाम जो देवबंदी का सलाम का जवाब ना दे सबसे ज्यादा वो भरे। अरे जाहिलो अपने मुझोरी करते हो हैं, जादों के अंदर जो जीव है ना, जुबान है ना, यही चलती है तुम्हारी, दिमाग नहीं चलता। दिमाग में गोबर भर दिया थानवी ने तुम्हारे, समझे? बिल्कुल जाहिल की तरह बात करते हो। अरे जाहिल जाहिल तो तू है, अगर तू जाहिल नहीं होता तो मुझसे सवाल करता कि थानवी काफिर क्यों है, साबित करो कैसे काफिर है थानवी, साबित करो। तू मुझसे कहता कि साबित करो, फिर मैं साबित करता। मुनाजा करो क्या, बोलो। अरे जाहिल तू मुनाजिर है क्या? करोगे मुनाजा? तू मुनाजिर है क्या? तू मुनाजिर है क्या? सुनो सुनो जी, मैं आपका किराया जो भी है फ्लैट से जहाँ भी हो। अरे जाहिल की औलाद तू मुनाजिर है क्या? ऐसी फोन पर कर। सुनो जी, फोन पर कर। सुनो, फोन पर ही बात कर ले। बरेली शरीफ का बांध ऐसा डालूंगा कि चिट्ठा फिरेगा पूरी दुनिया में। काफिर की तरह हो। सुनो जी, अरे साले हक्के बक्के क्यों छूटे फिर रहे हैं तुम्हारे, क्यों हक्के बक्के भूल गए तुम? मोहब्बत से यही रह के बात कर, तुम मुझसे थानवी बात है तो है क्यों? सुनो मेरी बात, थानवी के कुफर की वजह नहीं पूछोगे? सुनो जी मेरी बात, थानवी के कुफर की वजह नहीं पूछोगे?
आप तो काफिर है, बस सिर्फ मैं ये कहूँगा। अरे जाहिल की औलाद तो साबित करना, साबित कर। देवबंदी का क्यों बात सलाम का जवाब नहीं दे रहे, वही मैं पूछना। अबे तुम्हारा बाप थानवी काफिर है, इसलिए तुम्हारे सलाम का जवाब नहीं दिया। तुम उस काफिर को तुम मुसलमान मानते हो, इसलिए मैंने तुम्हारा सलाम का जवाब नहीं दिया। जाहिलो जब आएगा आपके सामने मुनकिर नकिर, तब मालूम पड़ेगा कि कौन सा का क्या। अबे शैतान वहाँ हमारा इस्तकबाल होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम गुलामे रसूल हैं, हम गुलामे रसूल हैं। फरिश्ते कहेंगे कि जा सो जा, समझा? उसका तस्दीक कीजिए आप। आईफोन में मौलाना है। हेलो बोल रहा हूँ, हमारा इस्तकबाल होगा, फरिश्ते कहेंगे जा तू सो जा, तू गुलामे रसूल है। कौन? अरे गुलाम तो, समझा? नबी के क्या बोल रहा हूँ, आप सबसे ज्यादा तो खिलाफ थे नबी के ऊपर आप ही करते। अरे जाहिल की औलाद एक बात बता दे, एक बता दे, सबसे ज्यादा एक बता, एक बता। सुनो जी, पहली मेरी बात सुनो, आप बोलिए। यो मनजो कुल्ला उनासिम भी इमामी है, उसका तशरीह कीजिए, क्या है उसका, क्या है? बोल बोल, आप तो एक आलिम हो ना। अबे क्यों बोल रहा, मैं भी तालिब इल्म हूँ, तू भी तालिब इल्म है, ये तो आलिम है। अरे अपने आप को तालिब इल्म समझते हो? अरे कभी बोल तो मैं मौलाना हूँ, मैं ये कर दू। अबे जाहिल के अलावा मैंने तुझे सब कहा था मैं मौलाना हूँ। धोखा देते हो तुम, चार आदमी बैठे हो, चीज खाते भोले वाले चाहिए शैतानो। सुनो मोसद बढ़के तो आप शैतान हो, भले बद मजहब शैतान, पूरा शैतान गुमराह इंसान। आप मुझसे वो जहल के साथ पकड़ लो, आप भी आपके उसके जवाब सारे तुम जाहिल अबू जहल की औलाद हो, आप लोग आप हो अबू जहल के बदबख्तों हरामियों। वलद जिना जकर उल इमार वलीद बिन मुगीरा बिन तैमिया की नापाक औलाद। चुप जी, वलीद बिन मुगीरा साले नज़्द की नाजायज औलाद, साले बात करने आते नहीं है, हराम के नुस्खे खाली सर में दर्द करने आ जाते हैं साले शैतान कहीं के। बिल्कुल जाहिल हो और जाहिल की तरह बात करते हो। अरे जाहिल गला, तेरी अम्मा ने अगर तुझे कुछ हलाली दूध पिलाया है तो तू बात करना ढंग से प्यार से। साले शैतान, ये कौन सा तरीका है कि तू जवाब देगा नहीं या मुझसे कुछ पूछेगा नहीं और ऐसे ही बड़बड़ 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 करना शुरू कर देगा, हराम की औलाद। हाँ हेलो हजरत। हाँ बोलो। तो कुछ आता होता नहीं है, बस बकवास ही करेगा। साले सर में दर्द करने आ जाते हैं साले जीना की पैदावार। वो लोग मुनाजरा के बारे में बोल रहे हैं। दोपहर का टाइम है यार, आराम का टाइम है, मैं सो रहा था समझे। जी हजरत। हाँ वो लोग मुनाजरा के बारे में बोल रहे हैं, अगर मुनाजरा करेगा तो मैं। इनकी अम्मा ने अभी दूध नहीं पिलाया है, हलाली दूध नहीं पिलाया, ये हलाली नुस्खे से भी नहीं है, शायद हलाली दूध भी नहीं पिया इन्होंने, शायद कुछ का पिया होगा इधर उधर का। जी अगर वो लोग मुनाजरा के बारे में बोले, अगर मुनाजरा में तैयार होता तो मैं अपने बिहार में लगाता हूँ इंशाल्लाह, किशनगंज डिस्ट्रिक्ट में। काले हराम की औलाद, इनके बड़े बड़े बात नहीं कर सकते, ये करेंगे हराम की औलाद। जी वो लोग को कुछ आता पता नहीं है, बस बोलते रहता है। ये सब साले दुश्मनाने रसूल हैं। जी ये अपने बाप थानवी हरामी को साले को पता नहीं क्या समझते हैं हरामी साले। चलो ठीक है, इन हरामियों को मुंह लगने की जरूरत नहीं, ठीक है मेरे हवाले कर देना। जी जी ठीक है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह सब तरीके से मुझे बात करने आता है, कोई प्यार से बात करता है प्यार से बात करता हूँ, और कोई साला बदतमीजी दिखाता है तो मैं समझा देता हूँ उसको अच्छे तरीके से। जी अगर वो लोग मुनाजरा के बारे में सजा होता तो मैं रखता हूँ इंशाल्लाह। देखिए मैं मुनाजरा तो इसको नहीं कहूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने दिन की हक्कानियत कहूंगा कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बात करने के लिए तैयार हूँ, ठीक है, अगर कोई इनका हलाली मुल्ला अगर तैयार हो जाए तो, मगर इसको मुनाजरे का नाम ना दे क्योंकि मैं खुद मुनाजिर नहीं हूँ। जी मगर इनका बड़े से बड़ा मुनाजिरा जाए अल्हम्दुलिल्लाह इनको बातिल साबित करूंगा इंशाल्लाह। नहीं अगर मुनाजरा में और भी लोगों को बुलाऊंगा इंशाल्लाह। अरे हजरत मैं अकेला ही काफी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, वो मेरी सपोर्ट के लिए आ जाए। जी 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 बोलूंगा। हाँ बुलाऊंगा इंशाल्लाह, अकेला काफी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी दुनिया ही देवबंदी पूरी इकट्ठी हो जाए, अली चोटी का जोर लगा ले और दुनिया के सबसे बड़े आलिम को मेरे सामने लेके आए। तो आपको आना होगा अगर बुलाएंगे तो इंशाल्लाह।
ठीक है, वहाँ के किसी बड़े आलिम से मेरी बात कराओ। पे बड़ा आलिम वो लोग वैसे ही है, आपके यहाँ का जो सुन्नी बड़ा आलिम है उससे मेरी बात कराओ। जी जी, मैं अगर मुनाजरा रखेगा। आप कौन सी जगह से हैं? मैं तो बिहार का हूँ सर। आप बिहार कौन सी जगह से हैं? किशनगंज डिस्ट्रिक्ट मेरा। अच्छा, किशनगंज से हैं। जी जी। अच्छा, आप कहाँ रहते हैं अभी? कहाँ रहते हैं अभी? तो हैदराबाद में रहता हूँ। हैदराबाद में रहते हैं। तो ये जो बात कर रहे हैं मुनाजरे की, तो ये कहाँ कराएंगे? वो कराएंगे अपने अपने उधर कराएंगे, बागमंज की तरफ, गांव की तरफ। बिहार में? जी। बिहार का जो वहाँ का जो जिम्मेदार आलिम हो उनसे जरा मेरी बात कराइएगा। जी जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अगर रखेगा नहीं, इनमें दम खम नहीं है, इनके बड़े बड़े मुल्ला फिर जाते हैं, साले भाग जाते हैं, तो मेरी जुबान ऐसी चलती है। अगर रखेगा तो इंशाल्लाह बात कराऊंगा जरूर। हाँ ठीक है जी। हाँ, तो खैरियत से है ना सर? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का कराना। जी ठीक है, ठीक है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।